Welcome back again to San and Christy channel. I hope everyone is doing good. आज हम चिकन मुकबंग करने वाले हैं, इसीलिए हम शुरू करने से पहले प्रार्थना कर रहे हैं। आमीन। तो हम शुरू कर रहे हैं। इसी तो ये चिकन है। इसी तो ये चिकन है। ये देखो, ये चावल है। ये देखो, ये चिकन है। तो बहुत अच्छा है। हाँ। ये चिकन बहुत अच्छा है। ये देखो, देखो पानी है। देखो, ये वाला तो बहुत अच्छा है।
Ito lalaki. 이거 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 또 나. 이거 어때?
Saan ka na to? Tidak bisa. Ito na. Ito ko. Yung space mo siya. Jadi ko, the last piece na. Hamalat lagi ito sa kaya. Tapos ko ya. So bye-bye. बेपुल गया था तो आज का हमारा वीडियो से प्यादा की है तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर देना और आप हमारा चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना. So bye bye, see you in the next video. Love you all.